हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सभी। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आज ले चल रहा हूँ अपनी नई वीडियो के साथ, जो कि एक पानी का स्रोत, जो पहाड़ों से निकला हुआ पानी, और इसे पहाड़ी भाषा में बावड़ी भी कहा जाता है। इसमें पीने के लिए बहुत ही अच्छा पानी, साथ में ये बहुत ही अच्छे पेड़। मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, चलो चलते हैं, देखते हैं। ये है हमारे भिंडी का खेत। तो भिंडी किस किस को पसंद है ज़रूर बताना।